بسم الله الرحمن الرحيم آج ہماری سعادت ہے عالم اسلام کے مایناز علمی شخصیت جو اپنے نسل در نسل آقا نامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فداہ و ابی کے علوم کی خدمت کرنے والے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں. مجھے یہ سعادت حاصل ہے میرے ابا جان حضرت مولانا قاضی عبدالرزاق رحمہ اللہ فرماتے تھے کہ حضرت کے دادا سے میں نے فارسی کی ابتدائی کتابیں میں نے پڑھی ہیں. بہرحال حضرت کسی تعریف یا تعارف کے محتاج نہیں, ہم تہ دل سے حضرت کے مشکور و ممنون ہیں کہ اپنی گوناگون مصروفیات کے باوجود اس دور افتادہ خطے میں مسلمانوں کی خیریت معلوم کرنے اور سیرو فی الارض پر عمل کرنے اور حضرت کا جو مشن ہے کہ اس ملک کے استحکام میں ان کے آبا و اجداد کی قربانیاں ہیں, اس ملک کے لیے ان کی قربانیاں ساری دنیا جانتی ہیں. گزشتہ محرم الحرام کے بعد اسلام آباد میں نہایت اعلیٰ سطحی اجلاس تھا ملک کے تحفظ کے ذمہ دار ادارے کے اکابر اور ملک کے تمام علماء اور ہر فریق کے موجود. آپ حیران ہوں گے آج بھی مولا احمد لدھیانی صاحب گلگت میں آئے ہیں, اس مجلس میں اسے گفتگو کرنے کی نوبت نہیں آئی. حضرت نے وہ مدلل گفتگو اور اس عالم ملک میں امن و امان کے لیے حضرت نے حکومت کے ہاتھ کو مضبوط کرنے کا راستہ بتایا اور رٹ کی درخواست کی اور ناموس صحابہ اور ناموس رسالت کے لیے قواعد ضوابط. اور آپ حیران ہوں گے موجودہ دور کے سپیکر نے جب اوقاف ایکٹ کی بات آئی تو حضرت سے کہا کہ اس یہ ایکٹ ہمیں بنانا نہیں آتا ہے, آپ بنا کر دیں. اور مرزائیت کا وہ جہاد کا مارکا 1974 میں حضرت بنوری رحمہ اللہ کے دست راست, حضرت مفتی محمود رحمہ اللہ کے دست راست. میں اور کچھ قربانیاں نہیں دیتا اور بات نہیں کروں گا, میں شکریہ ادا کروں گا. میں بھی حاضر ہوا تھا حضرت کے لیے, کئی بار دعوت کی, لیکن آج من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ. میں جناب محترم طلحہ محمود صاحب کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ اس خطے پر ان کی پہلے سے بھی شفقتیں ہیں, اس ہمارا اور آپ کے نادار طبقے میں اپنے مخصوص انداز سے خدمات کا ایک سلسلہ ہے. آج اس مہمان کی مہمانداری کا بوجھ بھی انہوں نے اٹھا کر ہم پر ایک اور احسان کیا. میں آپ سب کے طرف سے ایک بار جناب طلحہ محمود صاحب اور ان کے رفقاء کا بھی تہ دل سے مشکور ہوں. میں ان کا بار دیگر دعا دیتا ہوں اللہ رب العزت جزائے خیر سے نوازے. اور آپ اور حضرات کے درمیان میں نے شاید تھوڑا وقت زیادہ دیا, میں حضرت سے اور آپ سے معافی کا خواہشگار ہوں. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات علماء کرام میرے بہت ہی معزز حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ آپ حضرات کے سامنے روبرو ہو کر آپ حضرات کو سلام کرنے کی سعادت جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی میں اس پر اللہ جل جلالہ کا شکر ادا نہیں کر سکتا اس پاکستان کے اس عظیم علاقے میں گلگت بلتستان جو اگر کہا جائے تو پاکستان کا سر ہے اس میں ابھی تک مجھے حاضری کی نوبت نہیں آئی تھی اور میرے پتہ نہیں کتنے محبوب اور معزز دوست یہاں پر الحمدللہ آباد ہیں اس علاقے میں اور بہت سے ہمارے یہاں کے ساتھی ہمارے جامعہ دارالعلوم کراچی کے اندر تعلیم حاصل کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں اور پھر یہاں پر آ کر اللہ کا کلمہ بلند کرنے کے لیے اپنی توانائیاں صرف کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی محنتوں کو برابر فرمائے اس دوران مجھے اس علاقے کے بہت سے حصوں میں سفر کرنے کا موقع ملا دیہات بھی دیکھے گاؤں بھی دیکھے پہاڑی علاقے بھی دیکھے ان کا جو حسن فطرتی حسن ہے وہ تو اپنی جگہ اور اس کی ساری دنیا تعریف کرتی ہے لیکن ایک حسن یہ نظر آیا کہ چھوٹی سی بستی بھی ہو چھوٹا سا بھی گاؤں ہو کسی پہاڑ تلے آباد ہو کسی جنگل میں چند مکانات ہوں لیکن وہاں سے الحمدللہ اللہ اکبر اللہ اکبر حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی آوازیں بلند ہوتی نظر آتی
जहाँ लोगों को पहुँचने में भी दुश्वारी है, मुझ जैसे कमज़ोर नातवां और नाजुक मिजाज शख्स को भी वहाँ चलना आसान नहीं होता। लेकिन आपको जो ये आवाज़ें अजानों की आवाज़ें गली गली और महल्ले महल्ले सुनाई दे रही हैं, ये सदका है उन नफ्स कुछ लोगों का जो जाकर दीन का इल्म हासिल करके आए, सारे पाकिस्तान से, हिंदुस्तान से और हमारी उम्मुल मदारिस दारुल उलूम देवबंद से, और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको ये तौफीक बख्शी कि इस्लाम का कलिमा यहाँ तक पहुँचाएं। और ये मुबारक चेहरे मुझे जो इस वक्त नज़र आ रहे हैं, और मुझे ये मालूम भी हुआ है कि वो सिर्फ इस शहर से नहीं बल्कि और अतराफ़ से भी तशरीफ़ लाए हुए हैं, तो ये मुबारक चेहरे दर हकीकत याद दिला रहे हैं हमारे उन अकाबिर को जिन्होंने अनार के दरख्त के नीचे बैठकर दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद रखी थी, और आज उन्हीं अनार के दरख्त का साया इस वक्त सारी दुनिया में फैल चुका है। अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे दुनिया बहुत दिखाई है, दुनिया के 6 बर आज़म कहलाते हैं, 6 के 6 बर आज़म मैंने देखे हैं, सब मुल्कों में गया हूँ, मुसलमान मुल्कों में भी, गैर मुस्लिम मुल्कों में भी, लेकिन जहाँ भी गया तो वहाँ दारुल उलूम देवबंद का या बराह रास्त या बिलवास्ता फैज चमकता हुआ नज़र आया। दूर दराज के इलाकों में जहाँ तसव्वुर भी नहीं था कोई मुसलमान भी मिलेगा, वहाँ देखा तो लोग आ रहे हैं इस्तकबाल के लिए, और पूछा भाई कौन है आप, कि हमारे वालिद जो हैं दारुल उलूम देवबंद से पढ़कर आए थे यहाँ कर आबाद हो गए। तो ये दारुल उलूम देवबंद का फैज़ उसका नूर अल्लाह तबारक व तआला ने 4 दांगे आलम में फैलाया, और इसलिए पहले हम तकलीदी तौर पर कहते थे कि भाई अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे अकाबिर को हक़ का नमूना बनाया, हक़ की मिसाल बनाया, हक़ का आलम बरदार बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं तहकीकन कहता हूँ कि जो इल्म और इल्म की के जो आसार और अनवार दारुल उलूम देवबंद के फैज़ याफ्तगान में हैं, अल्लाह के फजल करम से वो सारी दुनिया में बेमिसाल है। अल्लाह ताला हम सबको उन बुज़ुर्गों से वाबस्ता रखे और उनकी तालीमात पर अमल की तौफीक अता करे। दारुल उलूम देवबंद क्या था? दारुल उलूम देवबंद बाज़ मर्तबा लोग समझते हैं कि ये कोई मनफी तहरीक थी, यानी बातिल फ़िरक़ों की तरदीद के लिए कायम हुआ था, गुमराही को दूर करने के लिए कायम हुआ था, और उसका नतीजा ये कि ये दूसरे फ़िरक़ों के ख़िलाफ़ ये उनके ख़िलाफ़ तरदीद और मुनाज़रों और उनकी तहरीर और तकरीर से तरदीद के लिए कायम हुआ था। ये बात बिल्कुल गलत है। दारुल उलूम देवबंद दीन कायम करने के लिए कायम हुआ था, और दीन में बेशक गुमराही की तरदीद भी है, लेकिन उससे पहले हक का इस बात है दीन क्या है, दीन के तकाजे क्या हैं,
हुजूर नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात क्या हैं, किन तालीमात को आप लेकर आए थे और किस तरह साहब किराम की तज़किया फरमाया था, किस तरह साहब किराम की परवरिश फरमाई थी, किस तरह आपकी तरबियत फरमाई थी, उसकी नुमाइंदगी हमारे अकाबिर उलमाए देवबंद ने अपनी ज़बान से भी, अपनी तालीम से भी, अपनी तरबियत से भी, अपने अखलाक से भी, अपने किरदार से भी करके दिखाई। उसका नतीजा है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं। लिहाजा हम जो अपने आप को अल्हम्दुलिल्लाह पूरे इत्मीनान के साथ और फख्र के साथ अपने अकाबिर दारुलूम देवबंद से अपने आप को वाबस्ता कहते हैं, वो उनका मामला सिर्फ किसी की तर्दीद से ताल्लुक नहीं है सिर्फ, बल्कि पूरा दीन, दीन की तमाम तालीमात, वो सारी की सारी तालीमात लेकर, उनका परचम लेकर, उनका झंडा लेकर, उनका नूर लेकर हज़रात उलमाए देवबंद खड़े हुए और इस बर्रे सगीर को नूर हक से अल्हम्दुलिल्लाह जगमगा दिया। तो आज जब हम यहाँ आपस में बैठते हैं, मुझसे फरमाया गया था कि कुछ कोई नसीहत की बात करूँ, मैं तो खुद नसीहत का मोहताज हूँ, दूसरों को क्या नसीहत करूँ, लेकिन अपने बुजुर्गों से जो बात सुनी है और समझी है और अल्लाह ताला के फजल करम से दिल में उतरी है, वो ये कि दीन सिर्फ किसी एक शोबे का नाम नहीं है, किसी एक चीज का नाम नहीं है, बल्कि दीन एक मुकम्मल और जामे जिंदगी का लाहे अमल है जो कुरान करीम ने हमें अता फरमाया और नबी करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबे किराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन ने उस पर अमल करके दुनिया को दिखाया और दुनिया को बताया कि इस्लाम क्या होता है। तो मैं आज, वक्त मुख्तसर है लेकिन एक ज़रूरी बात अर्ज करना चाहता हूँ अपने तज़कीर के लिए। पहला मुखातब मैं खुद हूँ और फिर अपने वास्ते से आप सब हजरात से गुजारिश करना चाहता हूँ। मैंने अभी एक आयत पढ़ी, छोटी सी आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदख़ुलू फ़िस्सिल्मी काफ़ा। इसका लफ्जी तर्जमा यह है कि ईमान वालो इस्लाम में दाखिल हो जाओ पूरे के पूरे। ये जुमला है। अब पहली बात तो ये सुनिए, ये समझिए और सोचिए कि खिताब किसको हो रहा है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, जिनके बारे में अल्लाह तबारक व तआला इस बात का ऐलान फरमा रहे हैं कि तुम ईमान ला चुके हो, ऐ वो लोगों जो ईमान ले आए हो, ऐ मोमिनों। खिताब किससे है? काफिरों से नहीं, गैर मुस्लिमों से नहीं, बल्कि मोमिनों से, जो ईमान ला चुके। उनसे क्या कहा जा रहा है? उदखुलू फिस्सिल्म, इस्लाम में दाखिल हो जाओ। अब अभी तो कहा था कि ईमान ले आए हैं और उनके ईमान का एतराफ़ भी फरमाया था और उसी ईमान के हवाले से उनको खिताब भी फरमाया था। अब फरमा रहे हैं इस्लाम में दाखिल हो जाओ पूरे के पूरे। इससे क्या पता चला कि ईमान नाम है दरहकीकत कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को दिल से मान लेने का नाम ईमान। लेकिन इस्लाम में दाखिल होना ये सिर्फ कलिमा पढ़ने से नहीं होता,
कलमा पढ़ने से आदमी मोमिन तो हो गया लेकिन इस्लाम में अभी दाखिल नहीं हुआ। इस्लाम में दाखिल होने के जरूरी के माना यह है कि जब तुमने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, तो क्या मतलब हुआ इसका कि मैं अल्लाह के सिवा किसी का हुक्म नहीं मानूंगा, अल्लाह के खिलाफ किसी का हुक्म नहीं मानूंगा, अल्लाह तबारक व तआला ही को अपना माबूद समझता हूं, किसी बड़े से बड़े इंसान को, किसी बड़े से बड़े साहिब मनसब को, किसी बड़े से बड़े सरमायादार को, उसकी सरमायादारी की वजह से, उसके मनसब की वजह से, उसके ओहदे की वजह से, उसके रिश्ते की वजह से, उसकी बात अगर अल्लाह के हुक्म के खिलाफ हुई नहीं मानूंगा। ये माना है ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ये सिर्फ एक कलमा नहीं है, जंतर मंतर नहीं है कि आदमी ने एक मंत्र पढ़ लिया और पढ़ने के बाद वो जहन्नम प्रूफ हो गया कि अब उसके बाद वो जहन्नम में दाखिल नहीं हो सकता। ये कोई जंतर मंतर नहीं है, ये एक वादा है। जब हम कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, तो मैं एक वादा करता हूं अपने खालिक और मालिक से कि अल्लाह मैं आपके सिवा किसी को माबूद नहीं मानूंगा, ये पेशानी आपके सिवा कहीं और नहीं टिकेगी, ये पेशानी सारी सिर्फ आपके लिए है, ये दिल सिर्फ आपके लिए है, आपकी मोहब्बत सारी मोहब्बतों पर गालिब होगी, शोहर और बीवी की मोहब्बत, बाप और बेटे की मोहब्बत, भाई और भाई की मोहब्बत, दोस्त और दोस्त की मोहब्बत, ये सारी मोहब्बतें ऐ परवरदिगार तेरी मोहब्बत पर कुर्बान है। ये माना है ला इलाहा इल्लल्लाह के अगर मेरी मोहब्बत मुझे मजबूर कर रही है कि मेरा बेटा मुझे किसी गुनाह पर आमादा कर रहा है, मेरी मोहब्बत आमादा मैं मोहब्बत कह रही है, मेरा बेटा है मेरी बेटी है और मुझे किसी नाजायज काम का तकाजा मुझसे कर रही है जो अल्लाह को पसंद नहीं है, बेटी की मोहब्बत और बेटे की मोहब्बत कुर्बान है उस अल्लाह की मोहब्बत के ऊपर। ला इलाहा इल्लल्लाह, ये माना है ला इलाहा इल्लल्लाह। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। यानी अल्लाह तबारक व तआला से हम बजाते खुद तो हम कलाम हो नहीं सकते, हमारे अंदर इतनी ताकत नहीं है कि बारी ताला को अपनी आंखों से देख सकें, हमारे अंदर इतनी ताकत नहीं है कि हम बारी ताला का कलाम बराह रास्त सुन सकें। अल्लाह ने अपना नुमाइंदा अपना शाहकार दुनिया में भेजा है जनाब खातिमुन नबीयीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शक्ल में, तो मैं गवाही देता हूं कि वह अल्लाह के रसूल हैं। जब अल्लाह के रसूल हैं तो उनकी जो बात है वो मेरे लिए वाजिब तामील है, और अगर मुझसे कोई और कहता है, मुझसे कोई अंग्रेज कहता है कि ऐसा काम करो, तो मैं उसका ताबे नहीं, उसका गुलाम नहीं, मैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम हूं, उसको रसूल मानता हूं, उसकी तालीमात को हक जानता हूं। यह है माना ईमान की, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। अगर कहीं दुनिया की किसी भी मोहब्बत, किसी भी ख्वाहिश, किसी भी तमन्ना का तआरुज हो जाए जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के ऊपर, तो अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह कहने का मादा यह है कि उस ख्वाहिश को कुर्बान करूंगा जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह पर की तालीम पर अमल करूं। ये जब ये वादा है, वादा तो कर लिया लेकिन इस वादे पर अमल, उसका नाम इस्लाम है। या अय्युल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म, ए ईमान वालों इस्लाम में दाखिल हो जाओ। इस्लाम में दाखिल होने के माने यह है कि जो वादा तुमने किया था वो जबान से किया था, अब उसको अमली शक्ल में दिखलाओ,
अमली शक्ल में इस तरह दिखलाओ कि अगर तुम्हें किसी मौके पर मफाद, दुनिया का तुम्हारा मफाद दावत दे रहा है कि रिश्वत ले लो, मगर अल्लाह कह रहा है कि ना लो, अल्लाह के रसूल कह रहा है कि रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोनों जहन्नम में, तो फिर मैं अपने मफाद को कुर्बान करूंगा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अमल करूंगा। फांका पड़ जाए तो भी कुछ हर्ज नहीं, पेट पर पत्थर बांधे पड़ जाए तो भी कोई हर्ज नहीं, लेकिन हराम का लुकमा मेरे हलक में नहीं जाएगा। ये माना है मोहम्मद रसूलुल्लाह, और ये माना है इस्लाम में दाखिल होने। और फिर लफ्जी क्या फरमाया, काफा, इस्लाम में दाखिल हो जाओ पूरे के पूरे। क्या मतलब, क्या तुम सिर्फ उस वक्त मुसलमान हो जब तुम मस्जिद में आए बैठे हो? क्या तुम सिर्फ उस वक्त मुसलमान हो जब नमाज अदा कर रहे हो? क्या सिर्फ उस वक्त मुसलमान हो जब तिलावत कर रहे हो? या मस्जिद से बाहर भी मुसलमान हो? ये देखने की बात। माशाल्लाह इस वक्त हमारे पास मजमा है ऐसे हजरात का जिनके बारे में तसव्वुर भी नहीं आ सकता कि वो नमाज नहीं पढ़ते होंगे, और अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से ऐसे हजरात का मजमा है जो मस्जिद में जमा है, जुमा अदा करने के लिए जमा है, अल्लाह तबारक व तआला के इस हुक्म पर अमल करने के लिए जमा है। लेकिन कुरान ये कहता है कि जरा ये देखो कि आया सिर्फ मस्जिद में मुसलमान हो या मस्जिद के बाहर भी हो। जब बाजार में जाते हो, तिजारत करते हो, तो क्या वो तिजारत करते हुए भी ख्याल आता है कि मैं मुसलमान हूं लिहाजा झूठ ना बोलूं, धोखा ना दूं, मादे की खिलाफ वर्जी ना करूं, किसी से झगड़ा ना करूं? अगर नमाज तो पढ़ ली और सफ़े अव्वल के पाबंद हो गए, हर नमाज बाजमात अदा हो रही है, अल्लाह ताला का बड़ा करम है, बड़ी दौलत है, बड़ी नेमत है, अल्लाह ताला हम सबको अता फरमाए, लेकिन नमाज सफ़े अव्वल में पढ़कर जब मैं बाजार में जाऊं या दफ्तर में जाऊं, दफ्तर में जाकर रिश्वत लूं या दूं, और बाजार में जाकर धोखा फरेब करूं, मिलावट करूं, लोगों के साथ जो मामलात कर किए हैं वो गलत करूं, तो इसके माना ये कि मैं सिर्फ मस्जिद का मुसलमान हूं, पूरा मुसलमान नहीं, काफा, पूरे के पूरे हो जाओ। अब उस पूरे के पूरे में इबादतें भी आती हैं, जिस तरह की इबादतें फर्ज की गई हैं वो अदा करो, उसके तरीके से अदा करो, सुन्नत के मुताबिक अदा करो, लेकिन उसी में मामलात भी आते हैं, कौन सा मामला जायज़ है, कौन सा नाजायज़ है, इसकी फिक्र करो, हलाल हराम की फिक्र करो, और अपने बीवी बच्चों के साथ जाओ, बीवी बच्चों के साथ रहो, तो उसमें भी अल्लाह ताला की कायम की हुई हुदूद का लिहाज रखो। हदीस में रसूल करीम सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खैरुकुम खैरुकुम लिनसाइही वाना खैरुकुम लिनसाई औ कमा कहा रसूलुल्लाह, तुम में सबसे बेहतर मुसलमान वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा हो, यानी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो, और मैं सबसे ज़्यादा अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करने वाला हूँ। अब अगर एक शख्स है, पांच वक्त का नमाजी है, सफ़े अव्वल में आता है, तकबीर उला कज़ा नहीं होती, और नवाफिल पढ़ता है, तहज्जुद पढ़ता है, लेकिन बीवी के साथ बदसलूकी कर रहा है, नाइंसाफी कर रहा है, बीवी के जो हुकूक अल्लाह तबारक बता रहे शौहर के ऊपर डाले हैं, वलहुन्न मिस्लु लज़ी अलैहिन्न बिलमारूफ, वो हुकूक अदा नहीं करता, डांटता फिरकाता है बिला वजह, इस तरीके से उसके साथ सलूक करता है जैसे कि किसी गुलाम बांदी के साथ किया जाता है,
वो पूरा मुसलमान नहीं है। उदखलू फिस सिल्म काफ वतन के अंदर वो दाखिल नहीं है जो ये हरकत करता हो। जो जब मीरास तकसीम करने का वक्त आए, किसी बड़े से बड़े जागीरदार और जमींदार और सरमायादार का इंतकाल हो, शरीयत ने कहा है कि बेटे भी हकदार हैं, बेटियां भी हकदार हैं, दोनों के दरमियान इंसाफ के साथ अल्लाह की मुकर्रर की हुई हदूद के अंदर मीरास तकसीम करो। अब एक आदमी नमाज पढ़ता है पांच वक्त की, सफे अव्वल में हाजिर होता है, तकबीर उला कजा नहीं होती, तहज्जुद पढ़ता है, जब मीरास की तकसीम का वक्त आता है तो बेटियों को महरूम कर देता है। होता है भाई ये नहीं होता? फिर हम कहें कि हम पक्के मुसलमान हैं? फिर हम कहें कि हम ईमान इस्लाम में पूरे दाखिल हो गए? जिन औरतों के हुकूक तुमने पामाल किए हुए, जिन औरतों के लिए नबी करीम सरवरद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी जुमला जो इरशाद फरमाया, जो आपकी जबान मुबारक से आखिरी सांस आने तक आपके आपकी जबान पर जो नसीहत जारी रही वो ये जारी रही, अस्सलात व मा मलकत ईमानुक, क्या अल्लाह के बंदो मैं तो दुनिया से जा रहा हूं, एक तो नमाज का पूरा ख्याल रखना, दूसरा जो तुम्हारे मातहत हैं उनका बहुत ख्याल रखना। मातहत में नौकर भी आ गए, बीवी भी आ गई, बच्चे भी आ गए। जाते जाते रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नसीहत फरमाई, हम में से हर शख्स गरीबान में मुंह डाल के देखे और इस बात का अंदाजा करे कि वो अपनी बीवी के साथ क्या वाकई इंसाफ कर रहा है, क्या वाकई वो हुकूक अदा कर रहा है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर फरमाए थे। नबी करीम सरवरद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तादुद अजवाज का तो शोरा बहुत है कि आपकी उम्मातुल मोमिनीन बहुत सी थी, लेकिन किस तरह आपको कुरान ने कह दिया था कि आपके ऊपर इंसाफ करना वाजिब नहीं है। तुर्जी मन तशा मिन हुन्ना व तूबी इलैका मन तशा, ये कुरान ने ऐलान कर दिया था, कह दिया था कि नहीं, तुम चाहे जितनी बीवियां रखो, तुम्हें तुम्हारे ऊपर कोई फर्ज नहीं है कि उनके दरमियान तुम इंसाफ से काम लो और बराबर की तकसीम करो। फरमा दिया था, अल्लाह ताला ने इजाजत दे दी थी। सारी जिंदगी एक लम्हे के लिए भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इस इजाजत पर अमल नहीं फरमाया। जितनी देर एक बीवी के पास है उतनी देर दूसरी बीवी के पास, असर से लेकर मगरिब तक जब कभी फारिग होते तो सारी अजवाज के पास थोड़ी थोड़ी देर के लिए तशरीफ ले जाते, एक रात एक यहां, एक रात एक यहां। और ये फरमाते जब आखिरी जमाना आ गया, मर्द वफात और आपकी तीमारदारी, हर जौजे मुतहरा तीमारदारी करती थी लेकिन फिर भी रोब जिसकी बारी होती थी उसकी बारी में जाकर वहाँ पर रहते थे, लेकिन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आपको ज़्यादा राहत मिलती थी, अज़वाज मुतहरात को भी एहसास था। तो हर रोज़ जब बीमार थे तो पूछते, भाई कल मैं कहाँ जाऊँगा, कल मेरी किसकी बारी है? साहब अजवाज मुतहरात कहते, जी फलां की बारी है। फिर वहाँ जाते पूछते, भाई कल किसकी बारी है? अजवाज मुतहरात समझ गई कि आपकी ख्वाहिश यह है कि यह आखिरी वक्त इत्मीनान से हज़रत आयशा के पास गुजरे। सारी अजवाज मुतहरात ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क और मोहब्बत में कह दिया, हम सब दस्तबरदार होती हैं अपने हुकूक से और हम सब इस पर राजी हैं कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर में आपकी तीमारदारी की जाए। चुनाचे आखिर वक्त में आपने चंद दिन हज़रत आयशा के घर में गुजारे, बल्कि सारी जिंदगी कभी इसके खिलाफ नहीं किया। तो जिनको अल्लाह ने मुस्तस्ना कर दिया,
जिनको अल्लाह ताला ने इजाजत दे दी, तुर्जी मंतशाओ मिनहुन्न व तुवी इलैका मिम्मन तशा, और उसने भी ये ख्याल इसलिए किया ताकि लोग देखें कि इंसाफ कैसे होता है, और ये किया कि हदीस में फरमाया कि अगर किसी आदमी की दो बीवियां हैं और वो उनके दरमियान इंसाफ ना करे, कयामत के दिन इस तरह उठाया जाएगा कि उसका आधा जिस्म कटा हुआ होगा। अल्लाह बिल्लाह, ये तो मैंने एक मिसाल दी। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा चूँकि नौउम्र थी, तो उनकी खुशतबी के लिए, उनको खुश करने के लिए आप उनको हबशियों का जो नेज़ाबाज़ी के करतब है वो दिखा रहे हैं और दौड़ लगा रहे हैं। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दौड़ लगाई जैसे रेस की जाती है, और उसमें एक मरतबा हज़रत आयशा आगे निकल गए, एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे निकल गए। तो आशरूहुन्न बिल मारूफ, ये कुरान का हुक्म। आपस में जो तुम्हारे ताल्लुकात हैं, तिजारतें हैं, कारोबार हैं, मुलाजमतें हैं, उन सब में इस्लाम दाखिल है, और उसमें यह है कि सबसे बड़ा इस्लाम का तकाजा यह है कि हत्तल इम्कान झगड़ा ना होने दो, अपना हक छोड़ दो लेकिन झगड़े से पराज रहो। कुरान करीम में फिकह में जितनी तालीमात दी गई हैं, आप जो हजरात उलमा हैं वो जानते हैं कि हर वो अक़्द मुफ़ज़ी इला निज़ा हो, यानी वो अक़्द वो मुआहदात जो आगे जाकर झगड़े का सबब बने, उसको शरीयत ने फासिद और बातिल करार दिया, बातिल है वो। तो किसी के साथ मामला करो तो मामला अच्छाई के साथ करो। हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने का मामूल ये था, किसी से अगर कर्ज लिया तो जब अदा फरमाते तो वक्त पर अदा करते और कुछ ज्यादा दे देते। अगर पहले से मुआदा करके ज्यादती की शर्त लगाई जाए सूद हो जाएगी, लेकिन पहले से तो कुछ वादा नहीं था, वादा असल ये था कि बराबरी दिया जाएगा, लेकिन जब देने का वक्त आया आपने फरमाया और दे दो इसको। हर एक शख्स को उसके हक से ज्यादा दिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ये थी। और झगड़ा नापसंद, हर वो काम जिससे झगड़ा पैदा हो आपने मना फरमाया, और ये भी फरमा दिया, हदीस बहुत लोगों को मालूम नहीं होती, मैं ज़रा बहुत एहतमाम के साथ सुनने की ज़रूरत है, ऐसे अल्फाज रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत कम कभी इस्तेमाल फरमाए। फरमाया अना ज़ईमुम बिबैतिन फी वसतिल जन्ना, मैं उस शख्स के लिए जन्नत के बीचों बीच महल दिलवाने का जिम्मेदार हूं, जमानत लेता हूं। आप बताइए कौन जमानत ले रहा है? हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस बात की? जन्नत के बीचों बीच घर दिलवाने का जामिन हूं, किसके लिए? लिमन तरकल मिरा व हुवा मुहिक, जो आदमी हक पर होने के बावजूद झगड़ा छोड़ दे कि चलो यार इस मामले में झगड़ा होगा मैं अपना हक छोड़ देता हूं, झगड़ा नहीं करूं, तो उसके लिए फरमाया मैं जन्नत में बीचों बीच महल दिलवाने का जिम्मेदार हूं। मुझे याद है एक खातून और उनके शौहर के दरमियान इख्तलाफ था, बड़ा शदीद इख्तलाफ, जायदादों का इख्तलाफ। वालिद साहब के पास आ गए तस्विया करने के लिए, मेरे वालिद माजिद हज़रत मुफ्ती अहमद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह। तो अब वो शौहर एक बात कह रहा है कि ये जायदाद मेरी है, बीवी कह रही है मेरी है, झगड़ा जबरदस्त। तो हज़रत वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने उनके बिठा कर कहा देखो भाई जो तुम फैसला कराना चाहते हो वो फैसला तो हम
देख लेंगे बाद में, लेकिन मैं तुम्हें एक हदीस सुनाता हूँ। और यह हदीस सुनाई कि मैं उस शख्स के लिए जन्नत के बीचों बीच महल दिलवाने का जिम्मेदार हूं जो हक पर होने के बावजूद रगड़ा छोड़ दे। तो औरत थी, उसने कहा जी ये बात हुजूर ने फरमाई। परेशान हुए, जी आपको पक्की बात है कि हुजूर ने फरमाया? इरशाद है, सही हदीस है। परेशान फरमाया सही हदीस है। फरमाया मैं आपके सामने ऐलान करती हूँ मैं सारे हक से दस्त बरदार होती हूँ। एक औरत, वो अपने साथ जिस पर झगड़ा चला रहा था कभी, हक पर दस्त बरदार हो गए। ये अखलाक थे सहाबे किराम के, जिन्होंने लोगों के दिल जीते, जिन्होंने इस्लाम फैलाया, जिन्होंने चार दांगे आलम में इस्लाम का झंडा बुलंद किया। लोग कहते हैं कि तलवार से इस्लाम फैला, तलवार से फैला। अगर तलवार से फैला होता तो कभी जिजिये का हुक्म कभी भी ना आता। तलवार से नहीं फैला। आज तक कहीं ऐसा नहीं हुआ कि मुसलमानों ने कोई मुल्क फतह किया हो और बजोर शमशीर लोगों को कहो कि इस्लाम ले आओ वरना गर्दन मार देंगे। कुरान ने साफ कह दिया ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई जबरदस्ती नहीं। तलवार से नहीं फैला, तलवार से नहीं फैला, उस निजाम से फैला, उस किरदार से फैला जो हुजूर नबी करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम में पैदा कर दिया। जो सहाबे किराम 1,24,000 सहाबे किराम दुनिया में छोड़कर तशरीफ ले गए, जिनके बारे में यह कह दिया गया कि ये मेरे सितारे हैं, 1,24,000 अंबिया किराम, और ऐसे छोड़कर गए कि इनमें से एक एक नमूना था नबी करीम सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का, सिर्फ मस्जिद में नहीं, बाजार में भी, मुलाजमत में भी, काश्तकारी में भी, बकरियां चराने में भी, और दुनिया के हर शोबे जिंदगी में वो नमूना बन के आया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब पहुंचे, या आज हम जो आप मुसलमान बैठे हैं ना यहाँ पर, कहाँ से आ गए मुसलमान हम यहाँ? सबसे पहला इस्लाम इस बर्रे सगीर में काठियावाड़ में आया था जो आज केराला कहलाता है। वहां कोई जंग नहीं हुई थी, कोई जिहाद नहीं हुआ था, कोई झंडा लेकर लश्कर लेकर नहीं गया था मुसलमान बनाने के लिए। वहां कुछ ताजिर चले गए थे मुसलमान सहाबे किराम। जब उन्होंने लोगों से तजारतें की, उसमें देखा ऐसे सच्चे लोग हमने नहीं देखे, ऐसे सखी लोग हमने नहीं देखे, ऐसे खुले दिल के लोग हमने नहीं देखे। ये कौन सा दीन है जो उनको ये सब कुछ सिखा रहा है? तो उन्हें दीन के बारे में मालूमात हासिल की। जब दीन की खूबसूरत तालीमात जबानी तौर पर भी और अमली तौर पर भी सामने आई, कहने लगे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह। इस तरह मुसलमान हुए। वहां से हम तक पहुंचा है दीन। तो किरदार से पहुंचता है, अमल से पहुंचता है, वो महज जबानी जमा खर से नहीं पहुंचता। जब हम अपना किरदार अच्छा बन के कहीं दिखाएंगे तो लोगों को पता चलेगा कि इस्लाम का ये नुमाइंदा है। लोगों के साथ हुस्न अखलाक, हुस्न अखलाक, गाली का जवाब गाली से नहीं देना। पैगंबराना तालीम यह है कि अगर फिरौन के पास भी जाओ तो कूला लहू कौल लय्यिना, फिरौन के पास भी जा रहे हो तो नरमी से बात करना। किसको कहा जा रहा है? मूसा अलैहिस्सलाम। किसके बारे में कहा जा रहा है? फिरौन के बारे में। मेरे वालिद माजिद फरमाया करते थे मूसा अलैहिस्सलाम से बड़ा मुसलिह कोई नहीं हो सकता और फिरौन से बड़ा गुमराह कोई नहीं हो सकता। लेकिन
कहा जा रहा है, नर्म बात करना वहां जाकर। लाल लहू ये तजक्कर हो यक्षा, शायद वो नसीहत कबूल कर ले, शायद उसके दिल में खुदा का खौफ आ जाए। हालांकि अल्लाह ताला को मालूम है कि ना नसीहत कबूल करने वाला है ना डरने वाला है, जो कुफरी में मरेगा। लेकिन कहते हैं तुम दाई हक हो, हक के की तरफ बुलाने वाले हो, तो इस वास्ते तुम्हारे दिल में ये उम्मीद होनी चाहिए कि वो हक बात को सुने और हक बात को समझे। और हो सकता है तुम्हारे दिल में ये उम्मीद होनी चाहिए कि शायद अल्लाह से डर के बात मान ले। तो नरमी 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 हजरत, आप जानते हैं जो उलमाए किराम है कि एक हदीस है जिसको मुसलसल बिल अबलिया कहा जाता है, यानी जब भी कोई मुहद्दिस के पास कोई हदीस पढ़ने गया, सबसे पहले मुहद्दिस ने वो हदीस सुनाई। वो क्या है? इरहमू मन फिल अर्द यरहमकुम मन फिस समा, जमीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। सबसे पहला सबक जो दिया जा रहा है वो यह है। अलबत्ता रहम के उनवान मुख्तलिफ होते हैं, किसी के लिए रहम यह है कि उसके साथ खातिर तवाज़ो की जाए, उसकी मदद की जाए। किसी के साथ रहम यह है कि बेचारा जहन्नम की तरफ जा रहा है, उसको मोहब्बत से मैं जन्नत की तरफ लाने की दावत दे दूं, ये भी रहम है। गैर मुस्लिम पर गुस्सा नहीं है, रहम है। नबी करीम सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरा दिल चाहता है कि मैं लोगों, आग लगी हुई है जहन्नम की जैसी, तो मेरा दिल चाहता है कि लोगों की कमरें पकड़ पकड़ कर उस आग से निकाल लूं। मोहब्बत से, शफकत से ये बेचारा पता नहीं किस बला में मुब्तला होने जा रहा है, मैं मोहब्बत से उसको निकालूं। तो उनवान रहमत के मुख्तलिफ होते हैं। बाज़ोकात रहमत का तकाजा तलवार भी होता है, जिहाद जो है वो भी रहमत का तकाजा है। इसलिए कि अगर एक उज़्व गल जाए, सड़ जाए, तो क्या उस पर रहम करोगे कि उस गले हुए सड़े हुए जिस्म को अपने जिस्म में बाकी रखकर रहम करोगे? उसका रहम यह है कि उसका ऑपरेशन किया जाए। तो कभी यह भी करना पड़ता है, लेकिन वो भी रहम है। इसलिए नहीं कि मेरा दुश्मन है, इसलिए नहीं कि मेरा उससे कोई जाती झगड़ा है, इसलिए कि वो एक बीमार है, उस बीमारी का इलाज में करना मेरा फर्ज है। उसके रहम का तकाजा यह है कि उसके ऊपर भी ये काम करो। तो मेरे भाई और अजीज और दोस्तों, बात मेरी लंबी हो गई, माफ़ कीजिएगा, लेकिन मैं अर्ज करना ये चाह रहा था कि आज अल्हम्दुलिल्लाह हम सब वो बैठे हैं जो नमाज़ें पढ़ते हैं, लेकिन दीन के बहुत सारे अहकाम जो हैं वो मामलात से मुताल्लिक हैं, हलाल और हराम से मुताल्लिक हैं। बहुत से अहकाम वो हैं जो मुआशरत से मुताल्लिक हैं, आपस में एक दूसरे के साथ किस तरह ज़िंदगी गुजारी जाए। बहुत से मामलात ऐसे हैं जो अखलाक से मुताल्लिक हैं। तकब्बुर हराम है, तवाज़ो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। हसद हराम है, ईसार बड़ी अच्छी चीज़ है। रियाकारी हराम है, इखलास बड़ी अच्छी चीज़ है। ये सारी चीज़ें दीन का हिस्सा हैं। तो हम इस्लाम में पूरे के पूरे उस वक्त दाखिल होंगे जबकि हमारी नमाज़ें, हमारी इबादतें, हमारे अखलाक, हमारे किरदार, हमारे मामलात, हमारे अपने घर वालों के साथ हमारे ताल्लुकात, वो शरीयत और सुन्नत के मुताबिक हों। बस ये है, उदखुलू फिस सिल्मी काफ़ा। और फिर आगे क्या फरमाया? वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान, शैतान के नक्श कदम पर हरगिज न चलना। यानी शैतान तुम्हें चाहेगा कि ये इस्लाम की जो तालीमात है उनसे कहीं और ले जाए, कभी दिल में ख्वाहिश पैदा कर देगा, कभी कोई मफाद पैदा कर देगा। तो उसके पीछे चलने के बजाय तुम इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। बस भाई ये पैगाम है। अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से मुझे भी अमल की तौफीक अता फरमाए, आपको भी अमल की तौफीक अता फरमाए, और हमारा ये मिलना, हमारा इसका इज्तिमा
अल्लाह ताला अपने फजल व करम से कबूल फरमा ले और इसके नतीजे में अल्लाह ताला हमारे दिलों में फिक्र पैदा कर, फिक्र पैदा कर दे कि इस बात की कि हम पक्के सच्चे मुसलमान हों, हर चीज़ में, इबादात में भी, मामलात में भी, अखलाक में भी, किरदार में भी। मैं आखिरी बात सुनाकर ख़त्म करता हूँ, मेरे शेख से हज़रत अब्दुल आरिफी कद्दसल्लाहु ताला सिर्रहू, एक साहब उनके सामने आने आकर कहने लगे कि हज़रत अल्हम्दुलिल्लाह मुझे एहसान का दर्जा हासिल हो। एहसान हदीस में आता है, एहसान यह है कि आदमी अल्लाह की इबादत इस तरह करे जैसे अल्लाह को देख रहा हो, और अगर ना देख रहा हो तो कम से कम ये एहसास दिल में मौजूद हो मतलब नमाज पढ़ते वक्त कि भाई मुझे अल्लाह देख रहा है। ये एहसान की तारीफ बयान फरमाई नबी करीम सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब तसव्वुफ जो है ना सारा इसी का नाम है, तसव्वुफ के बदन क्या क्या माना लोगों ने बना लिया, लेकिन जो शुरू होता है नमल अमाल बिन्नियात से और ख़त्म होता है अंताबुल्लाह का अन्नका तराह पर, इसको एहसान कहते हैं। एक साहब कहने लगे जी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे एहसान का दर्जा हासिल हो। हज़रत ने फरमाया बहुत मुबारक बात है, लेकिन ये एहसान का दर्जा सिर्फ नमाजी में हासिल हुआ या जब भी बच्चों के साथ मामलात करते उस वक्त भी हासिल है? उन्हें कहा हज़रत ये तो ख्याल ही नहीं था, हम तो एहसान का मतलब ये है जब नमाज पढ़ें तो ऐसे पढ़ें जैसे अल्लाह को देख रहे हो, अल्लाह मुझे देख रहा हो। तो आपने फरमाया नहीं, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, मुहसिनीन जो है ना वो हैं जिनके सामने हर वक्त ये कांटा लगा हुआ हो कि मैं जो ये काम कर रहा हूँ ये मैं मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है या मैं अल्लाह को देख रहा हूँ। तो अल्लाह ताला हमें ऐसा बना दे अपने फजल व करम से ज़िंदगी के हर शोबे में, हर नखल व हरकत में। अल्लाह तबारक व ताला हमें अपने इस्लाम के ऊपर दाखिल होने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।